आपके पास टेक्नो पोवा 6 है, 6 प्रो है या फिर 6 नियो है, तो उसके अंदर अगर आपके फ़ोन में डायल पैड पे जब भी किसी को नंबर मिला तो तब आपके साउंड में टुक टुक की आवाज़ आती है, या फिर किसी चीज़ को आप टच करते हो तब भी आपके फ़ोन में टुक टुक की आवाज़ आती है, तो उसको आप अपने फ़ोन से कैसे बंद कर सकते हो परमानेंटली। तो बंद करने के लिए सिंपली आप जाओगे सेटिंग पे, नीचे की साइड जाना है, यहाँ पे आपको दिख जाएगा साउंड एंड वाइब्रेशन, इस पे आपको चले जाना है। जाने के बाद सबसे लास्ट में जाओगे तो यहाँ पे आपको दिख जाता है हैप्टिक एंड साउंड, इस पे आपको चले जाना है। तो यहाँ पे आपको दिख जाता है डायल पैड टून, यानी कि जब भी आप किसी को नंबर पे मिलाते हो नंबर, टुक टुक की आवाज़ आती है तो इसको आपको बंद कर देना है। बाकी स्क्रीनशॉट साउंड है तो मैं इसको ऑन करके रखता हूँ, तो यहाँ से क्लिक का साउंड आता है। बाकी डिलीट साउंड है, इसको भी ऑन करके रखना है। स्क्रीन लॉकिंग साउंड, इसको बंद करके रखना है, क्योंकि जब भी आपका फ़ोन रात के टाइम लॉक होगा या फिर अनलॉक होगा तो एक साउंड आता है क्लिक का, तो वो अच्छा नहीं होता। अगर मान चलो आप छुप के रात में फ़ोन चला रहे हो तो उसके चक्कर में आपको काफ़ी तकलीफ झेलनी पड़ती है, तो इसको आपको बंद कर देना है। बाकी चार्जिंग साउंड को ऑन कर रखना है। बाकी ये टच साउंड है, जब भी किसी चीज़ को आप टच करते हो तो टिक टिक की आवाज़ आती है, तो इसको बंद कर लेना। बाकी यहाँ पर आपको दिख जाता है हैप्टिक एंड फीडबैक, इस पर आपको जाना है, इसको आपको जाके बंद कर देना होता है। इससे क्या होता है कि जब भी तीनों बटन आप प्रेस करते हो या टच करते हो तो आपका फ़ोन वाइब्रेट बार बार करता है, तो अब वाइब्रेशन आपके फ़ोन से बंद हो जाएगी। तो इस तरह से आप अपने फ़ोन में फुल सेटिंग कर लीजिएगा। अगर वीडियो अच्छी लगेगी तो लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए बाय बाय।